हेलो गाइस, वेरी गुड आफ्टरनून। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइडर पूरब गिरी। गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरा ब्लू पैंथर यहाँ पड़ा हुआ है और इसका गाइस टायर देखिए, टायर फ्लैट हो गया एकदम और गंजा हो गया, टकला हो गया मेरे जैसा। तो आज जो है इसका टायर चेंज करेंगे हम लोग। तो अभी मैं और आयुष्मान हम लोग जा रहे हैं टायर लेने के लिए। तो चलिए गाइस, आज डायरेक्ट मोटो ब्लॉगिंग सेटअप से ही स्टार्ट किए हैं, क्योंकि वो कैमरा का माइक नहीं मिल रहा था। तो चलिए चलते आगे। गाइस, अभी पल्सर 150 ले जा रहे हैं और चलिए चलते हैं भगवान का नाम लेके। जय श्री राम, जय बजरंगबली, हर हर महादेव। कल रात को बारिश हुआ है, सुबह तक बारिश हुआ है, लेकिन अभी धूप कर दिया है। खैर ठीक है, गर्मी उतना ज़्यादा नहीं है। और ये रोड बन गया, इस रोड को हम लोग बोलते थे बहावसीर वाला रोड। रोड अच्छा हो गया। ओ, पहले यहाँ टायर दुकान हुआ करता था, जब से ये तोड़ के लंबा चौड़ा किया वो टायर दुकान भी गायब हो गया। चलिए ठीक है गाइस। गाइस, अभी आ गए हम लोग मानांदा ब्रिज पे और जाम तो है ही है इस टाइम। ये आ गया गाइस वर्धमान रोड में। और हम लोगों को जाना है चानापट्टी वाला रोड में, क्योंकि टायर का दुकान वहीं पे है। और सारा भी है, मार्केट में भी है, लेकिन पहले यहीं से ट्राई करते हैं।
ये तो बड़ा टायर का है। चलिए गाइस, टायर दुकान में आ गए हैं, बात करते हैं, टायर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। चलिए गाइस, यहाँ तो नहीं मिला टायर, आगे देखते हैं। बैठ जाओ आयुष्मान। इधर भी देखते चलना। हाँ आयुष्मान, हाँ वहाँ पे। सीएट का 130 70 17 है क्या? निकाल दीजिए ना, एक पीस चाहिए। गाइस, हम लोग ये टायर लिए, इसका सेक्शन है 120 80 70। बोला यही ठीक है। 130 वाला जो था वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड हो जा रहा था, तो मेरे हिसाब से तो यही ठीक है 180 के लिए। तो चलिए गाइस, चलते हैं, अब इसको फिटिंग करवाते हैं। और इसका जो है 2300 रुपये पड़ा, और 50 रुपये जो है नोजल का ले लिए, तो टोटल 2350 रुपये पड़ गया। और फिटिंग करवाने में जो लगे, तो चलिए मिलते हैं आगे। चलिए गाइस, चलते हैं। टायर जो है पहले गैरेज में दे देंगे, और उसके बाद ब्लू पैंथर को लाएंगे और चेंज करवाते हैं। चले आयुष्मान। ये आ गए गाइस, हियर भी मोर, जो कि हमेशा ही जाम रहता है। बीच में रख लो ना, बीच में आयुष्मान। चलिए गाइस, फाइनली छोड़ा। सारा ट्रक लोगों को पास करवा रहा था।
कूलर फाइनली धूप पूरा जला दिया गाइस। ओह, घर से निकला तो बोल रहा था धूप कम है, लेकिन धूप है। ये आ गए। जय माँ काली, जय माँ। और ये आ गए शिव मंदिर। जय हो बाबा, हर हर महादेव। अभी आना है ब्लड टेस्ट करवाने भी। सुबह को आया था, करवाया। शुगर टेस्ट करवा रहा हूँ। फास्टिंग तो हो गया, पीपी करवाना है। टाइम भी हो गया है। ठीक है, पल्सर को हाँ, ये आ गया गैरेज। टायर टायर रखो तो भाई। क्या खबर? ठीक है, बैलेंस देगा। রাখো, এটা বাইক নিয়ে আসতেছি। হ্যাঁ হ্যাঁ, পিছনে টায়ার। হ্যাঁ, चलिए अब इसको रखते हैं और उसको लेके चलते हैं। गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ब्लू पैंथर का जो है टायर चेंज हो रहा है। और ये रहा ब्लू पैंथर। गाइस, ये देखिए टायर जो है सेट हो गया। ब्लू पैंथर का नया टायर C8 का 120 80 17। हेलो गाइस, वेरी गुड इवनिंग। वन सेकेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइडर पूरब गिरी। गाइस, मैं टायर चेंज करवा के आके जो है थोड़ा सर भारी भारी लग रहा था, अच्छा नहीं लग रहा था, तो खाना खा के सो गया। और बाकी बात, बाइक का सर्विसिंग जो है वो मंडे को करवाऊँगा। तो चलिए, अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, फ्रेश ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, लव यू ऑल। जय हिंद, जय भारत।